ये देखो तीनों मिलकर कहाँ जा रहे गाड़ी से, तो गाना गाते हुए जा रहे हैं। सही बात है, कल किसको देखा। ये देखो, अरे बिल्लिया ये क्या हुआ, तीनों खत्म गए भाई। अरे ये क्या, अरे सबका हाथ सब टूट गया। तूने अचानक से स्कूटी क्यों मोड़ दिया? अरे भाई बिल्ली रास्ता काट दी थी, अगर स्कूटी नहीं मोड़ते और हम लोग के साथ कुछ हादसा हो जाता तो। ये देखो, ये तो सबसे बड़ा हादसा हो गया। फिर भी भाई को लग रहा है, ये देखो। अरे अरे अरे